जयपुर, अजमेर और टोंक वालों के लिए खुश खबर। त्रिवेणी नदी बिसलपुर बांध को भरने के लिए तेजी से बढ़ रही है। बुधवार शाम तक त्रिवेणी नदी 7 मीटर चल रही है, जिससे त्रिवेणी संगम के मंदिर आधे से ज्यादा पानी में डूब गए हैं। त्रिवेणी नदी की पुरानी पुलिया पर 4 फीट तक पानी चल रहा है। एक ही दिन में त्रिवेणी नदी में 5 मीटर से ज्यादा पानी आया है। ऐसा वर्ष 2016 के बाद हुआ है। त्रिवेणी नदी को देखने के लिए लोग उमड़ रहे हैं। त्रिवेणी नदी में बैडच और मेनाली नदियों का पानी आ रहा है। बनास नदी से लोकल एरिया का पानी है। त्रिवेणी नदी की रफ्तार को देखते हुए बीसलपुर बांध के गेट जल्द खुल जाएंगे।